ये जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर 2024 की न्यू एंट्री। ये हमारे दोस्त हैं कराची से हारिस साहब। ये उन्होंने ऑनलाइन परचेज़ करने के बाद जो है वो डिलीवर करवाया है अज़ीज़ कैटल फार्म पे। माशाल्लाह नुकरा है बड़ा प्यारा और ख़ूबसूरत। अज़ीज़ कैटल फार्म जो है वो अपने आने वाले नए बच्चों को वेलकम करता है, खुश आमदीद कहता है। हमारी दुआ है कि जिस मकसद के लिए ये हारिस साहब ने लिया है, अल्लाह ताला उस मकसद में इसको कबूल मंजूर फरमाए। और जो हमारे पास आने का मकसद है वो हमें भी उसमें कामयाबी दे। अल्लाह ताला एक अच्छा और ख़ूबसूरत बैल तैयार हो और अल्लाह ताला हर किस्म की नज़र बद से बचाए और उसको तंदुरुस्ती और सेहत दे। बाकी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर 2024 की बुकिंग जारी है। सस्ती पलाई जैसा बछड़ा है, अगर आपका बछड़ा 200 केजी तक है तो उसका है 13,500 रुपये। अगर आपका बछड़ा 200 से 300 तक है तो उसका 16,500। अगर 300 से 400 तक है तो 20,000 रुपये पैकेज है। और अगर आपका बछड़ा 400 से 500 के दरमियान है तो वो 25,000 रुपये पैकेज के ऊपर है। तो माशाल्लाह जी चेक करें हारिस साहब की कलेक्शन। उन्होंने झालर नाप के लिहाज से नुकरा बछड़ा लिया है और बड़ा प्यारा और ख़ूबसूरत है। तो बाकी माशाल्लाह जो दोस्त भी अपना बछड़ा पलवाई के लिए देना चाहें, अज़ीज़ कैटल फार्म के दरवाज़े खुले हैं और अज़ीज़ कैटल फार्म वेलकम करता है, खुश आमदीद कहता है। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर जो रौनकें हैं, बहारें, इनमें मज़ीद इजाफ़ा करे और बरकतें डाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल। आज डेट है जी 25 जुलाई 2023 और दिन है जी आज जुमेरात का। शाम का टाइम है, शाम की फीड अभी डाली है जस्ट 2 मिनट पहले। और माशाल्लाह जी अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर चेक करें, माशाल्लाह अल्लाह ताला के करम फजल से दोबारा से जो है वो रौनकें और बहारें जो हैं वो आबाद होना शुरू हो चुकी हैं। और माशाल्लाह मेहमान हमारे पास आ रहे हैं। ये 2 बछड़े भी हमारे पास नए आए हैं, ये सामने वाले लास्ट पे जो खड़े हैं। इसके अलावा और भी माशाल्लाह काफ़ी सारे दोस्तों के हैं जो डीलें हो रही हैं, कुछ के हो चुके हैं सौदे। आसिफ साहब इस्लामाबाद, उनका भी सुबह इंशाअल्लाह पहुंच जाएगा अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर बछड़ा पलवाई के लिए 2024 का। और बाकी कल बारिश हो रही थी, परसों भी बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से वीडियो नहीं लगा सके। ये शेड के फार्म के अंदर आपको पानी खड़ा नज़र आ रहा होगा, ये बारिश का पानी है। बाकी ये सारा अल्लाह का करम है कि इस तरफ से फ़र्श लगा हुआ, नीचे पानी खुश्क है। ये भी फ़र्श तो लगा हुआ है लेकिन इधर जगह नीचे बैठ गई जिस वजह से पानी खड़ा है। बाकी जानवरों के नीचे खुश्क है। ये जी डेयरी ड्रीम आ गया इस तरफ, ये मिल्किंग हो रही है। और अभी नीचे चलते हैं और 1 बाय 1 आपको चेक करवाते हैं। छोटी सी वीडियो, इसको लाइक भी करना है, शेयर भी करना है दोस्तों के साथ। बाकी जी खालिद साहब फ्रॉम कराची से, ये माशाल्लाह उनका बछड़ा आ गया। ये हमारे इसमें 2024 के और 2025 के जानवर हैं। ये लास्ट वाली खोली जो थी वो इस तरफ आ चुकी है और ये हमारा अपना आ गया। ये रस्सी बड़ी इसकी। बाकी ये चेक करें माशाल्लाह, ये फैसल साहब का बछड़ा है और ये भी फैसल साहब का माशाल्लाह। और ये जो है ये भी फैसल साहब का है। तो सबसे सस्ती पलाई जो है वो माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म की है। 13,500 रुपये से लेकर 25,000 तक, 30,000 तक पलाई का पैकेज हमारा चल रहा है। जिस तरह का जानवर ले रहे हैं, जिस वज़न का ले रहे हैं, उस कैटेगरी की पलाई लगेगी उसको। ये जी आबद साहब का माशाल्लाह, ये भी फैसल साहब का आ गया। और ये जो है ये आ गया इफ्तिखार साहब फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया से। और ये आ गया जी साजिद शेख साहब फ्रॉम हैदराबाद सिटी से, ये उनका बछड़ा आ गया माशाल्लाह। और ये नईम साहब से सांगर से उनकी गाय आ गई। और ये नईम साहब की गाय का बछड़ी है सॉरी, ये आ गया जी, ये भी साजिद शेख साहब का पंजाबी। और ये जो है ये शाह साहब नहीं,
ये हारस साहब का, हारस साहब फ्रॉम कराची से। ये माशाल्लाह जी अजीज़ कैटल फार्म फैमिली का नया हिस्सा बना है जी, बड़ा प्यारा बछड़ा है। ये शाहद साहब, ये भी माशाल्लाह इस साल इन्होंने ज्वाइन किया अजीज़ कैटल फार्म कैटल फैमिली को। तो इनका बछड़ा ये 2025 के लिए आया है। चेक करें जी माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह आला क्वालिटी का झालर नाफ और ढीली ढाली चमड़ी का। और ये जो है ये इफ्तिखार साहब का आ गया, इफ्तिखार साहब फ्राम यूएसए से। और ये भी इफ्तिखार साहब का आ गया 2025 के लिए। और ये नईम साहब की गाय का बछड़ा आ गया। और ये नुमान साहब की गाय आ गई, ये माशाल्लाह डिलीवर किया है इसने पहले का। और ये आ गई जी उमर साहब फ्राम सुवास से, ये उमर साहब की सुवास से माशाल्लाह गाय। और ये तौसीफ़ साहब फ्राम कराची से, ये उनका चीता प्रिंट आ गया माशाल्लाह। ये अब्दुल बासित साहब का आ गया। ये बारिश की वजह से जानवर जो हैं थोड़े से ना हो गए हैं गिले, गारा शारा लगा है, लेकिन मौसम साफ़ होगा तो दोबारा से नहलाई का काम शुरू हो जाएगा। ये अली साहब का आ गया सियालकोट से माशाल्लाह। ये हमारे 25,000 वाली जो है वो पैकेज के ऊपर हैं। ये 400 से 500 के दरमियान खुली के ऊपर वेट वाले बछड़े हैं हमारे। ये बड़े 6 जानवर हमारे पास। ये भी तौसीफ़ साहब का आ गया माशाल्लाह। चेक करें, और क्लास चीज़ तैयार हो रही है माशाल्लाह 2024 की कुर्बानी के लिए। रास्ता देते भाई। और ये कलीम साहब का आ गया यूएसए से, ये माशाल्लाह जी आउट क्लास। और इसके साथ ये दानियाल साहब का आ गया मुल्तान से, ये भी माशाल्लाह बेहतरीन। और ये हमारी अपनी गाय की बछड़ी आ गई। और ये नईम साहब की गाय, ये माशाल्लाह। ये अब्दुल बासित साहब फ्राम उकाड़ा से, ये माशाल्लाह उनका आ गया पांडा। ये हुज़ैफा साहब का आ गया बछड़ा माशाल्लाह। और ये महमूद साहब का आ गया बछड़ा माशाल्लाह जी। और ये आशद साहब की आ गई ब्लैक ब्यूटी, ये आशद साहब फ्राम कराची से। और ये फैसल साहब का आ गया, ये भी माशाल्लाह आउट क्लास चीज़। और ये फॉर सेल, बड़ा प्यारा कलर है इसका, रास्ता दे दे भाई। और हैवी बुल है माशाल्लाह, 2024 की कुर्बानी पे बड़ा बेहतरीन तैयार होगा। पक्का खीरा है, महीना डेढ़ दो तक इंशाअल्लाह उम्मीद है कि ये 2 दांत हो सकता है। तो जो दोस्त भी ख़रीदना चाहे तो रब्ता कर सकते हैं। ये सुलेमान साहब का आ गया बछड़ा जी कराची से, सुलेमान अंसारी साहब। ये महमूद साहब का आ गया माशाल्लाह कराची से, ये भी आउट क्लास माशाल्लाह बन रहा है। और ये और रास्ता दे दे, ये जो है ये अली साहब का आ गया, सॉरी ये अली साहब का बिल्कुल। और ये आबद साहब का आ गया। ये हमारी 20,000 वाली खुरली है, इसके ऊपर जो पलाई का है पैकेज वो 20,000 रुपये चल रहा है। इसमें 300 से 400 किलो के दरमियान बछड़े हैं। ये अली साहब फ्राम लाहौर से। और ये नुमान साहब की गाय, ये भी डिलीवरी के लिए बिल्कुल तैयार है। बस 2-4 दिन के अंदर इंशाअल्लाह ये डिलीवर कर देगी। बाकी ये जो है ये आ गया जलाल साहब फ्राम कराची से। और ये जो है ये आ गया, ये बछड़ा फास्ट सेल के लिए है। अगर कोई दोस्त ख़रीदना चाहे तो ये बछड़ा फास्ट सेल है जी। माशाल्लाह बड़ा प्यारा कलर है, चोलसनी ब्रीड है, छोटी बूथी है इसकी। और 2024 के लिए ये बछड़ा भी फास्ट सेल है। सफ़ेद है, बड़ा माशाल्लाह प्यारा है और गुलाई है और हड्ड पैर मजबूत है, वज़न उठाने वाला बछड़ा है। ये भी फास्ट सेल है बछड़ा। और ये जो है ये फैसल साहब का आ गया, ये 16,500 वाली खुली आ गई हमारी। और ये अली साहब का आ गया, ये आ गया जी साई शेख साहब का हैदराबाद से।
ये अली साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये बछड़ा भी फास्ट सेल है। ये गुलाबी है, बड़ा प्यारा इसका पिंक नोज़ है, आगे गुलाबी है नोज़, चेक करें। और बाकी गोल मोल है माशाल्लाह। और ये आ गया जी डॉक्टर गुलाम फरीद साहब का, ये भी माशाल्लाह बेहतरीन बछड़ा है। और ये जो है ये लियाकत साहब फ्राम मस्कत से, ये उनका बछड़ा आ गया। और ये हारस साहब का आ गया, हारस साहब फ्राम कराची से माशाल्लाह। हारस साहब के 2 बछड़े हो चुके हैं। और ये 29 नंबर बछड़ा आ गया रबी साहब फ्राम कराची से। तो ये भी माशाल्लाह जो है ये चेंज हो रहा है ऊपर से। बाल इसके गिरना शुरू हो गए हैं, ये बड़े बड़े बाल इसके सारे उम्मीद है कि गिर जाएंगे। और नीचे से जो नॉर्मल बछड़े हैं बिल्कुल वैसे ही होगा। तो बाकी छोटी सी वीडियो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।